अगर आप ही अपनी बाइक की सर्विस करा तो ये चीज़ साफ करवानी है आपको, ये इधर डालनी है आपको है। और एक आता है इसका ऑयल फिल्टर, ये इस तरह का, जो ये यहाँ पे लगता है इस तरह। चले हम जल्दी से इसको कर लेते हैं फटाफट पैकिंग। ये एक पैकिंग डालना है आपको। चल रहा है, ध्यान रखना है, सर्विस करा तो ये जाली ज़रूर आपको साफ करवानी है। इससे क्या है, ऑयल है जो फिल्टर होता है। जी जी। चलिए हम जल्दी से लगा लेते हैं इसका क्लच कवर। ये देख सकते हो हमने क्लच कवर लगा लिया। बस फटाफट लगाते हैं नट। और एक ये क्लिप, ये होंडा साइन है। ये ऑयल फिल्टर है जो होंडा साइन होंडा की गाड़ी में आता है, बाकी हीरो की गाड़ी में ऑयल फिल्टर नहीं आता, उसमें केवल वो जाली आती है ऑयल फिल्टर के लिए। ये इस तरह से लगी हुई है। ये फटाफट कसते नट को, जल्दी से नट कसे हैं। नट कसते वक्त हमेशा आमने सामने नट कसे, 2-4 नट आमने सामने कसते। ये तो हो गया भैया। फिल्टर में आप कंजूसी मत करना, हर बार सर्विस करा तो फिल्टर आपको चेंज करवाना है। इससे क्या है, ऑयल है जो वो फिल्टर होता रहता है, इसमें आप कंजूसी मत रखना। बंद लगा रहे इसका टिक। हर बार आप सर्विस करा तो हर बार इसको खोलने की आवश्यकता नहीं है आपको। हर सर्विस में ये ऑयल फिल्टर भी चेंज कराने का ज़रूरत नहीं है, 2-4 सर्विस के बाद आप चेंज करवा सकते हो। हाँ ठीक है।